नमस्कार। बिहार में सरकार बदली है और उनके साथ बदला है प्रशासन का अंदाज। इन दिनों एक ही बात चर्चा में है, बुलडोजर एक्शन। जो तस्वीर पहले शहरों में दिखती थी, अब वही हाल गांव में भी दिख रहा है। ताजा मामला मोतिहारी से सामने आया है। हरसिद्धि प्रखंड के मलाही टोला में बुलडोजर चला। सुगौली हाजीपुर नई रेल लाइन और पुल निर्माण के रास्ते में आ रहे कई घरों को प्रशासन ने गिरा दिया। अंचल अधिकारी और पुलिस बल मौके पर मौजूद था। प्रशासन का कहना है कार्रवाई पूरी तरह शांतिपूर्वक की गई, लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और ही कहानी बयां करती है। जिन घरों पर बुलडोजर चला, उन परिवारों का साफ कहना है न हमें जमीन का पैसा मिला और न ही मकान का कोई मुआवजा। लोगों का आरोप है कि उन्हें अचानक हटाया गया, ना कोई पुख्ता नोटिस दिया गया और ना ही रहने की कोई वैकल्पिक व्यवस्था की गई। पटना हो या मोतिहारी, सीतामढ़ी हो या समस्तीपुर, पूरे बिहार में अतिक्रमण के खिलाफ कार्रवाई तेज हो चुकी है। विकास जरूरी है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है, क्या जिनका सब कुछ उजड़ गया उन्हें उनका हक और इंसाफ मिल पाएगा? इसी सवाल के साथ हम इस खबर पर नजर बनाए रखेंगे। फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए शाइनिंग पताही और मैं आपके साथ संतोष राउत।